माय गॉड, 1 लीटर दूध जल गया और बर्तन भी साथ में। आपको क्या लगता है मैं रोऊंगी? बिल्कुल नहीं। बर्तन को गर्म करूंगी, किचन किंग क्लीनर को डालूंगी, थोड़ी देर बाद असर आप खुद देख रहे हैं, हल्का सा स्क्रब करना है और ये सेकंड्स में हो जाएगा मेरा पूरा बर्तन साफ। आप खुद देख सकते हो, किसी बर्तन को ईजी से साफ कर सकते हो। अगर कोई चीज़ जल गई है, कढ़ाई भी चलो साफ कर लेते हैं, और ये कढ़ाई की अब देख रहे हैं ना, हो जाती है कभी कभी गंदी, तो मैं इसी तरह से साफ करके फिर सारे बर्तन चमका लेती हूँ। मतलब जो ज़्यादा जिद्दी दाग है उनको आप गर्म करके यूज़ कर लीजिए, और जो हल्के फुल्के उनको तो आप ऐसे किचन किंग से साफ कर सकते हैं। तो कब ला रहे हो आप किचन किंग क्लीनर को?